अब बात आती है इस प्लेटफॉर्म की डेप्थ की। तो अगर हम इस प्लेटफॉर्म के ऊपर अपने बॉटम के कैबिनेट्स जो हैं वुडन के बनाते हैं तो इसकी डेप्थ होनी चाहिए 20 इंची, और अगर इसको हम मार्बल पार्टीशन के थ्रू अपने कैबिनेट्स बना रहे हैं तो इसकी डेप्थ होती है 22 इंची। और ये जो प्लेटफॉर्म बनता है ये पूरा वाटर लेवल में बनता है, इसके अंदर कोई भी स्लोप नहीं आना चाहिए। आपका जो फ्लोर है, फ्लोर में बेशक आपका आधा या 1 इंच का स्लोप जो भी आप चाहते हैं उसके हिसाब से आप उसको बनवा सकते हैं। अगर हम प्लेटफॉर्म की बात करेंगे तो प्लेटफॉर्म जो है आपका वाटर लेवल में रहना चाहिए, जिससे कि आपके मार्बल के पार्टीशन या वुडन के कैबिनेट्स जो भी आप उसके ऊपर रेस्ट करवाते हैं वो बिल्कुल वाटर लेवल में ही लगे, क्योंकि वो अगर वाटर लेवल में रहेंगे तो उसके ऊपर जो आपका स्लैब लगना चाहिए वो भी वाटर लेवल में रहेगा।